टायर चेक करो गाइस, क्या लग रहा है भाई, पूरा ही बॉम्ब लग रहा है गाइस। 130 सेक्शन का टायर है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। ये देखो गाइस, ओ चचा। सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि गाइस आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो गाइस मैं आज आ गया फिर से एक नए वीडियो के साथ। ओ भाई इधर क्या हो गया भाई? तो गाइस मैं अभी जा रहा हूँ थोड़ा दोस्त के घर के साइड, जैसे कि आप लोगों को दिख रहा है भाई। अभी तो फिलहाल हूँ हाईवे वाले साइड। और गाइस बहुत दिन हो गया भाई, ब्लॉग वगैरह कुछ भी कंटिन्यू नहीं हो पा रहा है भाई, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल में हूँ। तो अभी जा रहा हूँ फिलहाल गाइस दोस्त के घर की तरफ। तो चलिए गाइस चलते हैं। और भाई आज मेरे बाइक में जो पिछले वाला टायर है वो गाइस चेंज होने वाला है। इसमें डालेगा भाई 130 सेक्शन का टायर जो RS 200 में आता है, वो वाला टायर आज इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो देखते हैं गाइस इंस्टॉल होता है या नहीं भाई। दोस्त के पास एक है और वो गाइस आज इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो चलिए गाइस चलते हैं, दोस्त भी जाने वाला है मेरे साथ। और भाई एक राइड का प्लान हो रहा है भाई, बहुत ही लंबा, एक बहुत ही मतलब क्या बताए भाई, 2-4 बंदे जाएगा भाई, दोस्त भी जाएगा मेरे साथ। एक बहुत ही भाई राइड का प्लान हो रहा है। चलिए देखते हैं। लॉन्ग राइड बहुत दिन हो गया भाई, लॉन्ग राइड वगैरह कुछ भी नहीं किया। तो चलिए चलते हैं और आगे का अपडेट देखो गाइस थोड़ी देर में। तो चलिए गाइस दोस्त आने के साथ मिलते हैं। चलिए गाइस।
बैक अगेन गाइस। तो भाई कल व्लॉग कंटिन्यू करते करते भाई बहुत ही ज़्यादा लेट हो गया, रात हो गया था गाइस बहुत ही ज़्यादा। इसके लिए टायर फिट करने के बाद गाइस अच्छे से नहीं दिखा पाया, तो अभी जा रहा हूँ गाइस अच्छे से एक लोकेशन पर, आगे जाकर थोड़ा रुकते हैं और आप लोगों को भाई टायर दिखाते हैं कैसा लग रहा है गाइस। तो चलिए गाइस चलते हैं। तो गाइस आप लोग जैसे कि देख सकते हो मेरा बाइक, और भाई टायर चेक करो गाइस क्या लग रहा है भाई, पूरा ही बॉम्ब लग रहा है गाइस, चेक करो खतरनाक लग रहा है भाई। 130 सेक्शन का टायर है जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये देखो गाइस 130 सेक्शन का टायर है भाई। इंस्टॉल करने के बाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है भाई, और बाइक देख सकते हो भाई कैसा लग रहा है गाइस। भाई बहुत ही ज़्यादा गंद हो गया भाई, बहुत ही ज़्यादा धूल पड़ गया भाई बाइक में, ये सब इग्नोर करो थोड़ा भाई। तो गाइस मैंने बोला था कि आप लोगों को एक राइड का प्लान हो रहा है गाइस, तो कुछ ही दिन में 1-2 दिन के बाद ही गाइस राइड के लिए निकल जाऊंगा। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, और बाइक को भी पूरी सर्विस कर दूंगा और बाइक को वॉश भी करना पड़ेगा। और टायर तो आप लोगों ने देखा ही भाई 130 सेक्शन का टायर है, बहुत ही ज़्यादा सूट कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी लग रहा है गाइस। तो चलिए गाइस निकलते हैं इधर से, चलिए। तो गाइस आप लोग जैसे कि देख सकते हो गाइस मैं हाईवे से उतरकर मेरे घर वाले साइड चला आया हूँ, और वीडियो को भाई बहुत ही ज़्यादा लेंथी हो गया भाई। तो चलिए गाइस आई होप कि गाइस ये वाला वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, और राइड का भी प्लान हो रहा था गाइस जैसे कि बता रहा हूँ मैं, तो बहुत ही जल्द राइड होने वाला है भाई। तो चलिए गाइस इस वीडियो को वहीं पर एंड करते गाइस, फिर से मिलेंगे दूसरे तबाही वाले वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।